शौनक जी ने कहा कि बाबा कली काल आएगा, बड़ा दुष्कर रहेगा। यदस्ति वस्तु परमं श्रेयसां श्रेय उत्तमं पावनं पावनानां च साधनं तद्दधाति। हे सुत जी, हे महाज्ञानी, हमें कोई ऐसा पावनों का भी पावन ऐसा साधन बता दीजिए जो परम वस्तु हो, परम कल्याणकारी हो। ऐसा कोई साधन हमें बताइए। तब सुत जी महाराज अत्यंत प्रसन्न हो गए और शौनक जी को कहने लगे कि हे बाबा जी, आपने जग हित का प्रश्न किया है। आपके इस प्रश्न से भगवान महादेव की कथा का प्रागट्य होगा। आपका अद्भुत प्रश्न है। सुत जी ने भगवान शिव की आराधना की, वंदना की। नमोस्तु योगासन संस्थिताय त्रिलोकनाथाय महेश्वराय मुक्तिप्रदायाखिल सौख्यदात्रे भक्तप्रियायास्तु नमः शिवाय। कस्तूरिका चंदन चर्चिताय श्मशान भस्मांग विलेपनाय दिव्यांबराय च दिगंबराय नमः शिवाय च नमः शिवाय। नमो शंभवाय च मयो भवाय च नमः शंकराय च मयस्कराय च नमः शिवाय च शिवतराय च। भगवान शिव की स्तुति करते हुए सुत जी ने कहा कि धन्यस्त्वं मुनि शार्दूल। हे मुनि शौनक, आप शार्दूल है, आप धन्य है। श्रवण प्रीति लालसा, आपको कथा के श्रवण की जो लालसा है उसको मैं सादर वंदन करता हूं। यहां शार्दूल कहा गया, शार्दूल सिंह को संस्कृत में कहा गया है। तो कथा सुनने के लिए भी शेर का कलेजा चाहिए। रणभूमि में तो शूरवीर होते हैं, मगर कथा सुनने वाला भी शूरवीर ही होता है। धन्यस्त्वाम मुनि शार्दूल। अब मैं आपको उत्तम भगवान शिव की गाथा सुनाने जा रहा हूं। और सुत जी कहते हैं, काल व्याल महात्रास विध्वंसं करमुत्तमं शैवं पुराणं परमं शिवेनोक्तं परामुने। मैं आपको ऐसा पावन पुराण सुनाने जा रहा हूं जो स्वयं भगवान शिव के श्री मुख से उत्पन्न हुआ। इस शिव पुराण को महापुराण इसलिए कहा गया है क्योंकि ये साक्षात भगवान शिव के श्री मुख से उत्पन्न हुआ। सुत जी कहते हैं, भगवान शिव की गाथा, भगवान महेश का ये पुराण मृत्यु रूपी महाभय को मिटाने वाला, मृत्यु के भय को विध्वंस करने वाला, भगवान शिव के मुख से उत्पन्न
शिव जी ने पार्वती को सुनाया, तब नंदी ने सुना, नंदिकेश्वर ने सनत कुमार को सुनाया, सनत कुमार ने वेदव्यास को सुनाया, वेदव्यास जी ने लिखी, सुत जी ने गाई, शौनक ने सुनी, और आज आदरणीय श्री श्रद्धेय सत्यनारायण मोदानी जी ने संकल्पित की और 15 फुट के 15.25 फुट के श्री विग्रह में सन्मुख आचार्य जी के सन्मुख, मेरे गुरु और भ्राता के सन्मुख, आप प्रबुद्ध नागरिकों के सन्मुख किशनगढ़ में मैं आपको सुना रहा हूं। तो काल रूपी व्याल को मिटाने वाली ये कथा, तो काल किसकी नजदीक है? काल रूपी व्याल को ये कथा मिटाती है। जो कालग्रस्त है, जिसको काल नामक बीमारी है, उनको चाहिए कि भगवान शिव की गाथा का श्रवण करे। कालथ्यार मृत्यु, मगर मृत्यु के बारे में बहुत मत बतांतर है। लोग कई प्रकार की बातें करते हैं, अन्य सब चीज मुझे मालूम नहीं है उसके बारे में क्या तर्क लगाया गया, मगर मृत्युर्वै प्राणिनाम ध्रुवम, परम सत्य जिसको हम टाल नहीं सकते, मिटा नहीं सकते, उनसे पीछा ही छुड़ा नहीं सकते, वो परम सत्य अर्थात मृत्यु। तो जिसकी मौत नजीक है, उनको चाहिए कि भगवान शिव का आश्रय करे। तो मौत किसकी नजीक? तो बोले हम तो 80 साल के बाद मरने वाले, हम तो 150 साल के बाद मरने वाले हैं। अवश्य आप सब लोग 5000 साल जियो, मैं आपको शुभकामना और आशीर्वाद देता हूं। मुझे कहां खिलाना है आपको? आप 5000 साल जिएंगे, मगर कोई गारंटी नहीं है कि कल होगी या नहीं। मानवी का परम धर्म है मरण धर्म। मृत्यु एक ऐसी चीज है जो मानव जन्मजात अपने शरीर में धारण करके आता है। वसुदेव जी ने कहा है कि मृत्युर्वै प्राणिनाम ध्रुवम। मृत्यु कोई लगाई हुई मुठचोट नहीं, कोई किया हुआ कारस्तान नहीं, कोई नड़ता हुआ ग्रह नहीं। अनिवार्य सत्य, मानो या न मानो, प्रेम से मानो, भय से मानो, कैसे भी मानो, मृत्यु को स्वीकारना पड़ेगा ही। मृत्युम जन्मताम वीरम देहेन सहजायते, अद्यवाब्दशतां तेव मृत्युर्वै प्राणिनां ध्रुवम्। मृत्यु से कोई भाग ही नहीं सकता। कई राजा ने कई राजिया, एक छोटा पोपट का, तोते का बच्चा एक झाड़ की बखोल में बैठा हुआ था। तो वहां से यम प्रसार हुए। तो यम ने देखा, इस तोते को देख के कुछ उनको याद आ गया कि ये यहां क्या कर रहा है। उस बच्चे को देखकर यम मुस्कुराए। तो वो तोते का बच्चा घबरा गया। जैसे यम जी गए, पीछे पीछे गरुड़ जी आए, किसी काम से जा रहे थे। तो तोते के बच्चे ने गरुड़ जी को आवाज लगाई कि बाबा जी आइए आइए। रोने लगा और कहने लगा कि बाबा जी अभी यम गए आगे और मुझे देखकर हंस गए, मुझे देखकर मुस्कुराए, तो मुझे लगता है कि रिटर्न में मुझे मार देंगे। तो कि बोल मैं आपकी क्या सेवा करूं? तो कि आप ऐसा करें कि यहां से दूर कहीं हिमालय की कंदरा में हमें छोड़ दीजिए, छुपा दीजिए। ये तो विष्णु का वाहन है गरुड़, पर हितकारी है। तोते के बच्चे को लेकर मन की गति से जिसकी उड़ान है, ऐसे गरुड़ जी ने हिमालय की कंदरा के अंदर उस तोते के बच्चे को बिठा दिया। उसको बिठा के आ रहे थे,
तो गरुड़ जी और यम का विलन हुआ। दोनों ने वार्ता की तो बोले कि गरुड़ जी आप कहाँ गए थे? तो गरुड़ जी ने कहा कि आपका काम है मारना लोगों को, मगर भय तो मत दो, मारना है तो मार दो, डराते क्यों हो? वो छोटा बच्चा तोते का बेचारा वहां आपको देख के कितना डर गया है, आप उसको देखकर हंसे क्यों? तो यम ने कहा कि उसकी मौत हिमालय की कंदरा में 10 मिनट के बाद लिखी है। अभी तोते का बच्चा यहां क्या कर रहा है? वो कैसे वहां पहुंचेगा और 10 मिनट के बाद कैसे उड़ेगा? तो 10 साल में भी नहीं पहुंच पाएगा। तो मैं उसको कैसे मारूंगी? हरि की लीला को देखकर मैं हंस रहा था। तब गरुड़ जी रोने लगे कि मैं उस तोते के बच्चे को हिमालय की कंदरा में छोड़ के आ रहा हूं। 10वें मिनट में यमराज वहां पहुंच गए। यानी कि आप कहीं भी भाग जाओ, मृत्यु आपको नहीं छोड़ेंगी। मृत्युम जन्मताम वीर देहेन स जायते अद्यवाप्त शताम तेव मृत्युर्भय प्राणिनाम ध्रुव। करोड़पति हो, मिलियनर हो, मल्टी मिलियनर हो, ट्रिलियनर हो, राजा हो, महाराजा हो, कोई भी हो, मरना अनिवार्य सत्य। आखी आलम ने जीतना रो, हाँ आखी आलम ने जीतना रो, सिकंदर पण गयो चाली। सांभळ्યું હતું કે મરતી વખતે હતી એની મુઠ્ઠી ખાલી। कोई भरोसा नहीं कब हमारा राम नाम सत्य हो जाए। तो क्या करें? एक माला लेनी चाहिए, राम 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 राम, शिव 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 शिव, श्याम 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 श्याम, महेश महेश जपना चाहिए। मगर हमारे पास तो टाइम ही नहीं है। और काफी लोगों को पूछो तो अभी टाइम पास कर रहे हैं। भक्ति का अनुष्ठान का कुछ उसको बताइए तो बोले बाबा जी टाइम नहीं है। तो अभी क्या कर रहे? तो टाइम पास कर रहे हैं। तो समय किसी के पास है तो ऐसा क्या रास्ता निकाले कि जिससे हमारा कल्याण होता रहे? तो कि माला सर्वदा हम पास नहीं रख सके तो ऐसा करो कि श्वासे श्वासे दत्त स्मरः, हर एक श्वास को माला बना लो। एक श्वास निकली ओम नमः शिवाय, दूसरी सांस निकली ओम नमः शिवाय। और कुछ माला की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। सांसों की माला में सिमरू में शिव का नाम, सांसों की माला में सिमरू में शिव का नाम, सांसों की माला में सिमरू में शिव का नाम, सांसों की माला में सिमरू में शिव का नाम। अपने मन की मैं जानूं और शिव के मन की राह, अपने मन की मैं जानूं और शिव के मन की राह, सांसों की माला में सिमरूं में शिव का नाम, सांसों की माला में सिमरूं में शिव का नाम। अपने मन की मैं जानूं और कोई अनुष्ठान की जरूरत नहीं रहेगी और यज्ञ करने की जरूरत नहीं रहेगी। जैसे सांस निकली ओम नमः शिवाय, ओम के मन के जय श्री कृष्ण, जय द्वारकाधीश, जय गोकुलेश। हर एक सांस हमारी माला बन जाए। सांसों की माला में सिमरूं में शिव का नाम।
नहीं है, प्रीतम का कुछ दोष नहीं है, वो तो है निर्दोष, वो तो है निर्दोष। प्रीतम का कुछ दोष नहीं है, प्रीतम का कुछ दोष नहीं है, वो तो है निर्दोष। अपने आप से बातें करते हो गई मैं बदनाम, अपने आप से बातें करते हो गई मैं बदनाम। सांसों की माला में सिमरूं मैं शिव का नाम, सांसों की माला में सिमरूं मैं शिव का नाम। ओम नमः शिवाय। जय भोले। हम सांसों की माला तो बना लेंगे, मगर हमारा सांस का कोई भरोसा थोड़ी है कि निकली हुई सांस दूसरी बार आएगी या नहीं। हरदम हरदम हर बज, क्योंकि नहीं भरोसा तेरे दम का। हरदम हर बज, क्योंकि नहीं भरोसा तेरे दम का। एक दिन निकल जाएगा ये दम आदम का। क्या भरोसा है इस जिंदगी का, क्या भरोसा है इस जिंदगी का, क्या भरोसा है इस जिंदगी का। इस जिंदगी ने बहुत से एस्टिमेट बना के रखे हैं कि 5 साल के बाद ये करेंगे, 10 साल के बाद ये करेंगे। पूरा प्लांटेशन करते हम, प्रोजेक्ट बोलते उनको हम। कोई गारंटी नहीं है। और बहुत सारे इंश्योरेंस भी करा के रखे हैं। इंश्योरेंस हमको इंश्योर करते हैं कि आप मर जाएंगे उनके बाद देंगे, नहीं मरेंगे ऐसा कोई इंश्योरेंस आज तक मार्केट में नहीं आया है। हाँ, इंश्योरेंस है कि आप मर जाओगे तो इतना $, इतना जो भी आपने करवाया हो, मगर आप नहीं मरेंगे ऐसा इंश्योरेंस आज तक नहीं है। के साथ देती नहीं ये किसी का, के साथ देती नहीं ये किसी का। क्या भरोसा है इस जिंदगी का, क्या भरोसा है इस जिंदगी का।